सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चंदन। आप देख रहे हैं चंदन एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, आज हम एरोप्लेन बनाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल में नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसको ऑल पर सेट करें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें।